नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल सोहन क्लिनिक में। आशा करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको सूखी खांसी की समस्या जो होती है लोगों को, उस बारे में जानकारी देंगे। फ्रेंड्स, आगे वीडियो में हम आपको बता रहे हैं किन किन कारणों से सूखी की खांसी की समस्या आपको हो सकती है। अगर व्यक्ति में सूखी की खांसी की समस्या है तो कौन कौन से सिम्टम दिखाई देते हैं, इसको ठीक करने के लिए हम आपको बहुत ही अच्छी मेडिसिन के बारे में जानकारी देंगे, जो कि सिरप है। आगे वीडियो में इस बारे में हम आपको बताएंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, सर्दियों के मौसम में खांसी की समस्या ज़्यादा होती है। यह छोटे बच्चों, बड़ों में किसी भी को हो सकती है। ज़्यादातर ठंड के मौसम में ये स्टार्ट हो जाती है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, इसके बहुत से प्रमुख कारण हैं। जैसे सबसे पहले आप जान लीजिए एलर्जी की समस्या, या किसी भी बीमारी के कारण एलर्जी की समस्या। जैसे आपको किसी फूड से एलर्जी हो, यानी खाने पीने की सामान से एलर्जी हो। जैसे पैकिंग की हुई, पैक्ड की हुई भोजन को आप यूज कर सकते हैं, तो उससे भी आपको एलर्जी की समस्या हो सकती है। आपको मौसम से एलर्जी हो सकती है, चाहे वो गर्मी का मौसम हो, ठंड का मौसम हो, बारिश का मौसम हो, इससे भी व्यक्ति को एलर्जी होती है। फ्रेंड्स, और भी कारण है। जैसे आपको धूल से एलर्जी हो, बार बार जुखाम हो, खांसी हो, फीवर हो। अगर व्यक्ति को अस्थमा भी रहता है तो उसमें भी व्यक्ति को खांसी की समस्या होती है। फ्रेंड्स, किसी किसी व्यक्ति को सूखी खांसी भी आती है, किसी किसी को खांसी के साथ में बलगम की भी शिकायत रहती है। और भी रीजन होते हैं। जैसे आप को ठंड से एलर्जी हो, यानी कोल्ड ड्रिंक का यूज करने से, यानी ठंड के पानी को यूज करने से भी एलर्जी हो सकती है आपको। ऐसे भी बहुत से कारण हैं। किसी किसी को ठंड के मौसम में ही ज़्यादा एलर्जी होती है। किसी व्यक्ति को फेफड़े संबंधी बीमारियां जैसे COPD, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, ट्यूबरकुलोसिस, किसी को तो इस्नोफिलिया का काउंट स्तर नॉर्मल से ज़्यादा बढ़ जाता है, उससे भी व्यक्ति को जुखाम, खांसी की समस्या रहती है। फ्रेंड्स, ये तो बहुत से प्रमुख कारण हैं। और भी कारण हैं जिससे आपको खांसी की समस्या हो सकती है। फ्रेंड्स, आगे वीडियो में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। अगर व्यक्ति को सूखी खांसी की समस्या है तो उसमें सांस लेने में दिक्कत, गले में ससराहट, गले में सूजन, टॉन्सिलाइटिस का बढ़ जाना, भूख न लगना, वजन का कम होना, सर में दर्द, चक्कर आना, बॉडी में हल्के फुल्की स्वेलिंग की भी शिकायतें हो सकती है किसी किसी को। फ्रेंड्स, ये सभी सूखी खांसी होने से व्यक्ति में सिम्टम दिखाई देते हैं। आगे हम वीडियो में आपको हम बहुत ही अच्छी मेडिसिन के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। आप इस मेडिसिन को देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये ज़ेरोटास डी नामक ये प्रोडक्ट है, बहुत ही इफेक्टिव प्रोडक्ट है अरिस्टो कंपनी का। आप देख सकते हैं इसमें जो कि कंपोजिशन में होता है डिक्सोमेथाजोन, हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरोफेनामाइड मैलेट का कॉम्बिनेशन होता है। फ्रेंड्स, जिसमें डिक्सोमेथाजोन 10 mg और क्लोरोफेनामाइड 2 मिलीग्राम का कम्बोजिशन होता है। बहुत ही इफेक्टिव प्रोडक्ट है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये प्रोडक्ट जो कि अरिस्टो कंपनी स्वयं मैन्युफैक्चरिंग करती है, बहुत ही सुपीरियर प्रोडक्ट है। इसमें मार्केट में बहुत सारे और भी प्रोडक्ट हैं, जैसे मैकबेरी,
XRLDX, ऐसे ही बहुत सी और भी प्रोडक्ट है जो कि मार्केट में अवेलेबल हैं अपने अपने ब्रांड नेम से फ्रेंड्स। लेकिन आप जीरो टच डी नाम का यह प्रोडक्ट अरिस्टो कंपनी का बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही सुपीरियर प्रोडक्ट है, हम आपको दिखा दे रहे हैं। ये तो 30 ml की पैकिंग है फ्रेंड्स। 30 ml पैकिंग की MRP समय 37 रुपये है, जो कि आप छोटों बड़ों में, बुजुर्गों में, किसी भी महिला पुरुष को आप बॉडी वेट के हिसाब से दे सकते हैं। अगर उसको सूखी खांसी की समस्या है, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। आपकी सूखी खांसी की समस्या कितनी भी पुरानी हो, आपको चाहे वो ट्यूबरकुलोसिस की खांसी हो, एलर्जी की खांसी हो, मौसम से जो एलर्जी हो जाती है उस प्रकार की खांसी हो, आप रात में सोते हैं, किसी किसी व्यक्ति को ज़्यादा रात में लेटने के बाद सोने से पहले खांसी की समस्या रहती है, उस सब कंडीशन में आप इसका यूज़ करें। बहुत ही इफेक्टिव प्रोडक्ट है जीरो टच डी, बहुत ही सुपीरियर प्रोडक्ट है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं बहुत ही इफेक्टिव प्रोडक्ट है। आप इसका इस्तेमाल छोटे बच्चों में करना है। अगर आपको 1.5 साल से ऊपर, तो आप 1.5 ml सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। अगर आपको 5 ईयर से 8 ईयर तक यूज करना है तो आप इसका यूज 5 ml TDS कर सकते हैं। आप अगर 12 साल से यानी 11-12 वर्ष की उम्र के लोगों में यूज करना है तो आप इसका 7 ml यानी सुबह दोपहर शाम 7 ml खाना खाने के बाद दे सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव प्रोडक्ट है फ्रेंड्स। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की समस्याओं का समाधान हो सके। नेक्स्ट वीडियो मिलने तक नमस्कार, ओके बाय।